जनवरी 2023 साउथ डकोटा स्नोस्टॉर्म। साउथ डकोटा इंटरस्टेट स्नोस्टॉर्म आपको इस वीडियो में जो है फोटो दिखाए हैं। और वैमनिंग i-80 फुटेज हाईवे वैमनिंग इंटरस्टेट i-80 जो है क्लोज हो रही है। ये जो है स्नो की जो है कंडीशन है, आप देख सकते हैं। ट्रक जो है यहाँ पे जमा हो गए हैं और ट्रक वाले जो है हाईवे ओपन होने का इंतज़ार कर रहे हैं। आप वीडियो दिखा रहे हैं, आप इस वीडियो में देख सकते हैं वैमनिंग i-80 फुटेज। तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को हमारे चैनल पर विजिट करें ताकि आप जो है अपडेट हो।